दोस्तों। क्या कहता है, ये है इस टाइप का जब भी हो पानी चू रहा है, ठीक है। देख रहे हैं दोस्तों आवाज़ कैसी कर रही है, बहुत बूस्ट। ये देखिए दोस्तों बहुत ज़्यादा अप डाउन करना है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए दोस्तों। उसके लिए ये बूस्ट अगर फूट गया है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको इसके विषय में बताने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। और सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले ऐसा कोई पेचकस होगा, इसके बैक साइड से पकड़ लीजिए। देखिए दोस्तों कितना खतरनाक तरीके से बूस कटा हुआ है, ठीक है दोस्तों। अब बूस कैसे लगाया जाता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। ऐसे खोलना है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों ये खुल गया, ये बाहर आ गया दोस्तों, ये सारा कुछ बाहर आ गया, ठीक है दोस्तों। अब करना क्या है दोस्तों, करना यूँ है कि स्टॉप करो इसको, इसको देखते रहना, ठीक है दोस्तों। ये देखिए कितना कटा हुआ है, ठीक है। अब इसको हम बदलेंगे, कैसे बदलना है दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों कैसे बदलना है इसको। देखिए ये देखिए, यहाँ से पहले बूस्ट को निकालना है, ठोक बजा के। ये देखिए दोस्तों कितना खतरनाक फूटा हुआ है, देखिए कितना फैला हुआ है, ठीक। अब इसी नंबर का हम बूस्ट डालेंगे, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों आप हमारे वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें, जिससे कि हम और भी बढ़िया से बढ़िया वीडियो बनाने का प्रयास करें, ठीक है दोस्तों। इस साइज का बूस ये है। अब इसको हम इस बूस को हम डालेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों कैसे डालना है, इसको ऐसे लीजिए दोस्तों, बैठ गया हल्का सा, और इस टाइप का सॉफ्ट होता है, इसको सीधा कर लिया। देखिए दोस्तों ये धम धम की आवाज़ आ रही है, थोड़ा सा और नीचे जाएगा, स्टॉप कर दिए। ये देखिए दोस्तों अब करना क्या है दोस्तों, अब ये बंद हो गया है। अब इसका शाफ्ट को हम अंदर से चिकना करेंगे, जिससे कि और भी बढ़िया तरीके से हो जाए। तो हम ये शाफ्ट जो है ड्रिल मशीन में लगा कर फिटिंग करके रखे हैं। बहुत हाथ से ज़्यादा मेहनत लगता है, तो इसके वजह से हमने इसको ड्रिल मशीन में सेट कर दिया है दोस्तों। ऐसे गोल गोल घूमेगा और इसके अंदर ऐसे दोनों तरफ से हम कर देंगे और इसको बंद कर देंगे दोस्तों, ठीक है दोस्तों। आपको ज़्यादा कुछ न बताते हुए लंबा चौड़ा देखिए दोस्तों। उसके बाद करना है, इसको ऐसे लेना है, इसके अंदर ऐसे डाल देना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, और इधर से जो है दोस्तों ये हल्का सा टाइट होगा, जो एक मर्तबा चलने पर सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इसका ये लग गया वाशर सहित, और ये इसकी चक्री है। आप हमारे चैनल को लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें दोस्तों, जिससे कि हम अब इसको हम चला के देखते हैं मिक्सर में कि बढ़िया से चलता है कि कैसा आवाज़ करता है कि नहीं करता है, ठीक है दोस्तों। स्टॉप करो। हम अब इसको लगा के देखते हैं कि सही से बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। ये देखिए दोस्तों बैठ तो गया, देखिए स्मूथली चल रहा है, और ये भी और ढीला हो गया होगा, ठीक है दोस्तों। हमारे चैनल को लाइक शेयर और कमेंट करें, धन्यवाद।